Yo, friends. So, welcome back. So, after a halt of 2 weeks, I'm back. थोड़ा सरहद पे जो चल रहा था उसके बारे में नज़र रख रहा था, तो इसलिए मन ही नहीं किया कि कोई वीडियो बनाया जाए या ब्लॉग बनाया जाए. एनीवे, आई एम बैक. सरहद पे काफ़ी जो मोदी साहब ने जो एक्शन लिया है चीनी ऐप बैन करने का, आई थिंक दैट इज़ वर्किंग रियली वेल. एंड आई थिंक हम सबको उसको सपोर्ट करना चाहिए और हमको कोशिश करनी चाहिए कि हम भी ज़्यादा से ज़्यादा देसी प्रोडक्ट्स यूज़ करें. देसी घी, देसी पराठे एंड देसी गाड़ियाँ. एनीवे, लेट्स गेट बैक टू बिजनेस. सो बिजनेस इज़ एज यूजुअल दारू पीना. अब इसमें आप मत कहिएगा क्या कहते हैं कि आप देसी दारू पीजिए, वो भी पियेंगे, उसका भी मार्का अलग होता है. बट आज मैं थोड़ा सा कुछ खोलने जा रहा हूँ क्योंकि फ्रांस ने हमें अभी रिसेंटली काफ़ी मदद करी. उन्होंने कहा क्या कहते हैं कि आप रफ़ेल ले सकते हैं हमसे और ये हम जल्दी जल्दी पहुँचाएंगे, और दे आर इन सपोर्ट ऑफ अस. तो मैं सोचा कि क्यों ना आज हम फ्रेंच वाइन खोले जाए. एज ऑलवेज पिनो न्योर, you know, some people they make fun of it, but Pinot Noir or Pinot Noir. Anyway, so time to unbox Pinot Noir. So let me just get on with it and see how does it taste.